अपना नाम बता दो तुम। विकास कुमार शर्मा। विकास कुमार शर्मा। इसको थोड़ा ऊपर रखो, माइक थोड़ा आवाज़ आ जाएगा, ऐसे नहीं, ऐसे ही रख दो बस। विकास कुमार शर्मा। जी। अपने दुकान का एड्रेस बता दो। भाटिया बस्ती मेन रोड, भाटिया बस्ती मेन रोड। कदमा। गाइज, let you know his name is Vikas. हाँ, विकास कुमार शर्मा। Vikas Kumar Sharma, and his address is भाटिया बस्ती मेन रोड। भाटिया बस्ती मेन रोड, कदमा। कौन सा स्कूल है ये? ये टाटा वर्कर्स यूनियन उच्च विद्यालय। बिहार, जस्ट बिसाइड ऑफ टाटा वर्कर्स यूनियन स्कूल, जी। जमशेदपुर, झारखंड। मसाज अच्छा लगे तो लेने आना। ओके, थैंक यू।
ओके थैंक यू। विश्वास कर दो। हाँ विश्वास कर दो। नहीं नहीं नहीं, विश्वास मत करो, अपना नाम बता दो तुम।